ओवरऑल दोनों का जो चिपसेट वगैरह है या फिर दोनों का जो अरेंजमेंट वगैरह है, चार्जिंग टाइम वगैरह है, काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। तो वेलकम बैक टू चैनल गाइस, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं टेक्नो टीवी। एंड यहाँ पर मेरे पास दो स्पीकर है। यहाँ पर जो लेफ्ट में है वो ZDB काउंटी है एंड यहाँ पर जो राइट में है वो जेब्रॉनिक्स का ZDB काउंटी 3 है। एंड दोनों का इसमें कंपेरिजन वगैरह करने वाला हूँ आपको, दोनों में से कौन सा परचेस करना चाहिए, क्योंकि जो दोनों का प्राइस वगैरह है दोनों ही सेम है, अराउंड 549 रुपीज़ अमेजोन पे। तो सबसे पहले बात करते हैं ZDB काउंटी की। तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन वगैरह मिलता है। एंड ओवरऑल जो बात करें इससे जो बिल्ड क्वालिटी वगैरह की, प्लास्टिक वगैरह की, तो इसका प्लास्टिक वगैरह काफ़ी अच्छा है। बैक साइड में आपको देखिए पावर ऑन आपको स्विच मिलता है, एक आपको एक यहाँ पर हाइब्रिड चार्जिंग स्लॉट मिलता है एंड सेम आप इसको ऑक्स वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको देखिए फुल साइज यूएसबी मिलता है, एक माइक्रो एसडी का स्लॉट है। बात करें इसमें बटन्स वगैरह, यहाँ पर आपको देखिए 4 बटन्स मिलते हैं मोड्स के लिए, प्लस माइनस प्लस। एंड यहाँ पर आपको देखिए एक प्लेन पॉज का बटन वगैरह मिलता है। तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन है, काफ़ी हैंडी है एंड काफ़ी स्मॉल कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है। वहीं पे बात करें ZDB काउंटी 3 की, तो इसका जो डिज़ाइन वगैरह है काफ़ी अच्छा है। इसका जो कलर वगैरह भी देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। बात करें सिर्फ प्लास्टिक वगैरह की, तो इसकी भी क्वालिटी काफ़ी सिमिलर है। एंड इसकी साइज़ वगैरह की बात करें तो इसका जो साइज़ वगैरह काफ़ी बड़ा है एज़ कम्पेयर टू ZDB काउंटी। आप दोनों की जो साइज़ वगैरह आइडिया ले सकते हैं, देखिए तो दोनों की जो साइज़ वगैरह में काफ़ी ज़रा डिफरेंस है। एंड दोनों में आपको देखिए सिमिलर बटन मिलते हैं, मोड के लिए माइनस प्लस एंड ये है प्लेन पॉज के लिए। बात करते हैं बैक साइड में, आपको देखिए कॉर्नर का स्विच मिलता है, एक आपको सेम हाइब्रिड टाइप में ही मिलता है इसका चार्जिंग एंड ऑक्स का। यहाँ पर आपको देखिए फुल साइज यूएसबी मिलता है एंड एक SD कार्ड का स्लॉट है। एंड आपको कुछ इस तरह देखिए कैरी हैंडल वगैरह मिलता है। एंड बात करते हैं दोनों की इंटरनल वगैरह की, स्पेक्स वगैरह की, तो दोनों के अंदर आपको 3 वाट के स्पीकर मिलते हैं। एंड दोनों का जो बैटरी का मतलब कैपेसिटी वगैरह है अननोन है, मैंने सिर्फ वेबसाइट वगैरह पे चेक किया, तो इसका जो बैटरी कैपेसिटी वगैरह मुझे अभी नहीं मिल रहा है एंड कंपनी ने मेंशन भी नहीं किया है। बात करें ओवरऑल जो दोनों की साउंड क्वालिटी वगैरह की या फिर इसमें जो क्या डिफरेंस वगैरह है, तो सबसे बड़ा डिफरेंस है इसके साइज़ का, तो जिसकी वजह से यहाँ पर जो काउंटी 3 इसका को थोड़ा बेस और इसका जो भी मतलब लाउडनेस वगैरह हल्का सा ज़्यादा मिलता है। तो चलिए मैं आपको इसके अंदर एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ दोनों के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पीकर को मैंने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया है। एंड बात करें इससे वॉल्यूम वगैरह की, इसकी वॉल्यूम है अराउंड 90% पे, क्योंकि मैक्स वॉल्यूम पे आपको दोनों के स्पीकर के अंदर हल्का फुल्का डिस्टॉर्शन मिलता है, तो इसको मैं मैक्स वॉल्यूम में प्ले नहीं करूँगा, अराउंड 90% प्ले करूँगा। तो चलिए सेम सॉन्ग मैं अपने यहाँ पे काउंटी 3 में प्ले करता हूँ। इसको यहाँ से कर देता हूँ पावर ऑफ, नहीं तो दोनों TWS में कनेक्ट वगैरह हो जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसको भी मैंने 90% पे कर दिया है एंड सेम सॉन्ग प्ले करता हूँ। एंड सेम सॉन्ग है, मैं मैक्स वॉल्यूम पे यहाँ पे काउंटी 3 में प्ले करता हूँ। Zebronics for life. Bluetooth mode. Z County 3 is now connected.
एंड बात करते हैं दोनों में क्या पसंद आया क्या नहीं पसंद आया। तो यहाँ पर जो ZB काउंटी है इसका जो भी बैटरी बैकअप वगैरह सब कुछ सिमिलर है एज़ कम्पेयर टू काउंटी 3। इसके जो स्पीकर के वाट वगैरह भी हैं या फिर ब्लूटूथ वर्जन भी है, दोनों के अंदर आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिलता है। एंड दोनों का जो चिपसेट वगैरह लगता है काफ़ी सिमिलर, ये देखिए सेम लाइटिंग का इसका जो सेटअप हो रहा है, बैकग्राउंड में भी आपको देखिए सेम ही मिलता है। तो मुझे लगता है दोनों का जो चिप वगैरह सेम है, बस खाली दोनों का जो बॉक्स वगैरह है वो चेंज हो गया है। मतलब यहाँ पर जो काउंटी है इसका जो भी साइज़ हो रहा है थोड़ा सा छोटा है, कॉम्पैक्ट है। एंड जो काउंटी 3 इसका जो साइज़ हो रहा है थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब थोड़ा बल्की साइड में है। जो काउंटी 3 है इसके अंदर आपको इसका यहाँ पर जो FM वगैरह है काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। आपको दिखाता हूँ ऑन करके। Zebronics for life. Bluetooth mode. FM mode. तो जैसे आपने सुना यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स का काउंटी है इसके अंदर FM वर्क करता है। आपको थोड़े अच्छे एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल को ढूंढना होगा, मतलब एक अच्छी जगह जानी होगी जहाँ पर स्ट्रॉन्ग सिग्नल हो। बट यहाँ पर जो काउंटी 3 है इसके अंदर ये बिल्कुल भी मतलब रिसीव नहीं करता है। मैं आपको दिखाता हूँ। Zebronics for life. Bluetooth mode. FM mode. एंड सर आपके इसके जो चैनल वगैरह भी चेंज नहीं कर सकते आप क्लिक करके। बट यहाँ पर जो काउंटी है आप इसके अंदर यहाँ से इसको चैनल वगैरह भी चेंज कर सकते हैं एक सिंगल क्लिक करके। एंड ओवरऑल दोनों का जो चिपसेट वगैरह है या फिर दोनों का जो अरेंजमेंट वगैरह है, चार्जिंग टाइम वगैरह है काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। एंड बात करते हैं दोनों में जो मेन डिफरेंस क्या है, जो कि है इसका लाउडनेस। यहाँ पर जो काउंटी 3 है वो ज़्यादा लाउड है एज़ कम्पेयर टू काउंटी, क्योंकि सब साइज़ वगैरह भी काफ़ी बल्की है। तो इसके अंदर जो इसके जो बेस वगैरह है या फिर इसका जो भी ओवरऑल जो लाउडनेस हो रहा है काफ़ी अच्छा आता है, मतलब बहुत ही बढ़िया आता है। वहीं भी बात करें अगर काउंटी की, तो इसका जो भी मतलब साइज़ हो रहा है काफ़ी कॉम्पैक्ट है। तो इसके अंदर आपको वोकल्स वगैरह अच्छे मिलते हैं, बट इसके अंदर आपको लाउडनेस या फिर बेस वगैरह उतना ज़्यादा नहीं मिलता है एज़ कम्पेयर टू काउंटी 3। एंड बात करें डिस्टॉर्शन वगैरह की, तो यहाँ पर जो काउंटी है इसके अंदर आपको मैक्स वॉल्यूम में भी बहुत ही हल्का सा डिस्टॉर्शन मिलता है। अराउंड 90% आपको इस तरह कोई भी डिस्टॉर्शन वगैरह नहीं मिलता है, चाहे आप हाई बेस पे सुने या लो बेस पे सुने, गाने कैसे भी हो आपको इसके अंदर 90 के ऊपर हल्का सा डिस्टॉर्शन मिलता है। बट वहीं पे बात करें यहाँ पे जो इसका काउंटी 3 है तो उसके अंदर आप जैसे कि 90 को अगर 91 भी कर देंगे, 92 भी कर देंगे, तो उसके अंदर जो बेस वगैरह है थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टॉर्ट होता है। एंड बात करते हैं मेरे फाइनल वर्डिक वगैरह की, तो डेफिनेटली अगर यहाँ पर आपको लाउड साउंड चाहिए तो आप यहाँ पर काउंटी 3 की तरफ ही जाए, क्योंकि इसका जो बेस वगैरह भी है एज़ कम्पेयर टू काउंटी काफ़ी ज़्यादा है। एंड ओवरऑल जो बात करें इसका जो भी ओवरऑल प्राइस वगैरह की, तो दोनों का प्राइस सेम है अमेजोन पे 549 रुपीज़। तो कोई सेंस ही नहीं बनता यहाँ पर काउंटी को लेने के लिए, आप यहाँ पर डायरेक्ट काउंटी 3 पे जा सकते हैं। एंड बात करें दोनों की अनबॉक्सिंग वगैरह का, तो दोनों का जो वीडियो रहेगा आई बटन मिल जाएगा। एंड आप जाके यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी दोनों का जो वीडियो वगैरह देख सकते हैं। एंड बात करें मेरे फाइनल ओपिनियन की, तो अगर आप यहाँ पर उसको परचेस करना चाहते हैं काउंटी या फिर काउंटी 3 में, तो आप यहाँ पर काउंटी 3 परचेस करें। इसका जो बेस या फिर लाउडनेस वगैरह है ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू यहाँ पर जेब्रॉनिक्स। एंड अगर आपको इसमें से कोई भी स्पीकर वगैरह परचेस करना है, इसकी जो लिंक रहेगी मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, अब जाके वहाँ से इसको परचेस कर सकते हैं। एंड मैं होप करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद वीडियो लाइक करें, एंड ऐसे कंटेंट फ्यूचर में देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, स्टे कनेक्टेड।